गाइस हमने CPCT के लिए हिंदी टाइपिंग के लिए एक सीरीज चालू की है, जिसमें हमारी 7 क्लास हो चुकी है। हम आज 8वीं क्लास को स्टार्ट करेंगे, प्रैक्टिस करेंगे। ठीक है दोस्तों, देखते हैं। ये फर्स्ट क्लास हो चुकी है, होम रो। सेकंड क्लास हो चुकी है, थर्ड क्लास भी हो चुकी है, फोर्थ क्लास भी हो चुकी है, 5 क्लास भी हो चुकी है। 5 क्लास, ये 6 क्लास भी, 7 क्लास भी, 8 क्लास चालू करेंगे। ठीक है दोस्तों, ये तो 3 3 दूनी 6 2 8, फर्स्ट सेकंड थर्ड फोर्थ 5 6 7 8 ये वाली चालू करेंगे। ठीक है दोस्तों, देखते हैं। डेली प्रयास करने से ही स्पीड बढ़ेगी दोस्तों हमारी। चलो करते हैं। पूर्ण ऊर्ध्व गर्म बंद यास उतारण मदद धन अव इंच गरम दोनों जंगल प्रणाली चांद उपयोग दिखावा लोग मजबूत देखा ब्याज एक दीप बंदरगाह अधिक दर्द उत्पादन उत्पाद दहेज जब बल बच्चों तंग उच्च उदाहरण इंतजार अंधेरा अंक दिन दोस्त कदम अंत सिंग देखो धोनी सुबह दो कब लगता सीधा दरवाजा जादू दूसरा चाहिए खुद नदी लंबे संगीत अक्सर संदेशदा ज़्यादा लिए जवाब धोना दूर
10 दर्शाना, चर्बी, खोदना, बारी, इसलिए, समंदर, गंदा, दायां, बाहर, बच्चा, इंसान, गहरा, बता, बस, देर, एहसास, सब, बेहतर, गिरना, अपने, कागज, शब्द, इस्तेमाल, अध्ययन, लग, धीमी, उन, लंबा, अगर, जब, रंग, बिंदु, गीला, अंतिम, बताया, बना या बाद, बोला, गोल, गाना, करीब, समंदर, गर्दन, धूल, केंद्र, द्वारा, धुंध, उनके, बारे, उन्हें, शायद, उसे, गर्मी, बिताना, उपलब्ध, गुना, अगर, बत्ती, माध्यम, उधार, उपलब्ध, बारिश, बिस्तर, युद्ध, बनाए, असली, बनाना, किताब, धरती, उपयोगी, सागर, अंतर, देश, देखना। ठीक है गाइस, और भी आगे की क्लास देखने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। थैंक यू फॉर वॉचिंग।